इंटीग्रेटेड जल प्रोजेक्ट, इसका पानी आज सेकेंड टाइम छोड़ रहा है। आज 3 गेट खुला हुआ है, जिसकी वजह से पानी इतना तेज़ी से नीचे गिर रहा है। पीछे बैकग्राउंड में भी देख सकते हैं, अभी 3 गेट से पानी निकल रहा है जल प्रोजेक्ट का। तो आज सेकेंड टाइम छोड़ रहा है, पहले से एक दिन छोड़ा हुआ था, 1 गेट खुला हुआ था, लेकिन आज ज़्यादा पानी हो गया, इसकी वजह से आज 3 गेट खुला हुआ है। पानी देख सकते हैं कितना जोर से तेजी से बह रहा है।
ସୁବିଧା ହେବ। ଏଇଠି ନେଲେ ଭଲ ହେବ। କୋଉପଟରେ ଛାଡ଼ିକି ଏଇଟା ଛାଡ଼ିକି ନା ରହିଯା ଟିକେ। ଓଃ ବାଜିଲା ବାବା। हाँ हाँ सब पड़ेगा तार टाउन के हाड़ू पर टाउन जाओ बहुत टूटन
ପିଲାଟା ଭିତରେ ଥିଲା ଯେ ସେ ବି ଆଉ ଉଠିପାରିବନି ଉପରପଟେ ତିନିଟା ଗଲା ଏକାବେଳେ ଉପରକୁ ପ୍ରେସର ବହୁତ ହେଇଯାଉଛି ନା ସେଇଟା ଉପରପଟେ ତିନିଟା ଏକାବେଳେ ଚାଲିଲା Udah tau ya, por eso.
कुआडे आसुछ तुम कुआडे आसुछ बुल्ली तमे खाली पान देखाइ के का देखिनी
आज डेरजंग प्रोजेक्ट का सेकेंड टाइम पानी छोड़ रहा है गेट में। ज़्यादा पानी हो गया है, ज़्यादा बारिश भी हो रहा है, अभी भी बारिश हो रहा है। तो अभी मैंने वहाँ से थोड़ा इधर आया, वहाँ पे दिखाता हूँ आपको। ये पूरा डैम पानी में भरा हुआ है, देखिए। तो आज इसमें डेरजंग प्रोजेक्ट का जो डैम है, इनमें 6 गेट लगा हुआ है। इनमें 6 गेट लगा हुआ है। 6 गेट में से 3 गेट खुला हुआ है। ज़्यादा पानी जा रहा है, पूरा नदी भरपूर चल रहा है, पानी पूरा पुल। तो पानी का नज़ारा भी तो आपको दिखाया था। अभी ये नीचे वाला हिस्सा जो माँ सातवनी टेम्पल था, वो भी पानी में भर चुका है। मैं आपको दिखाता हूँ नीचे वाला हिस्सा। ये देखिए माँ सातवनी का टेम्पल, वो भी पूरा पानी में भरा हुआ है।